The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with forensic classes by Diksha and make your NET forensic exam dreams come true. Download the app now. अब प्रिंसिपल क्या है टाइपराइटर का? व्हाट इज द प्रिंसिपल? जैसे कि फिंगरप्रिंट होते हैं, जैसे कि फायर आर्म होता है, जैसे कि टूल मार्क्स होता है। तो टूल मार्क्स में इंडिविजुअलिटी होती है, फायर आर्म में एक इंडिविजुअलिटी होती है। डिफरेंट फायर आर्म्स की डिफरेंट इंडिविजुअलिटी होती है। मीन्स अगर पिस्टल है, ये भी पिस्टल है, कोई ए कर लेते हैं, चलो ए पिस्टल एंड बी पिस्टल। तो ए पिस्टल कम चली है, बी पिस्टल ज़्यादा चली है। तो बी पिस्टल से अगर कोई गोली निकलती है तो उसमें कुछ आइडेंटिफिकेशन मार्क्स होते हैं जो कि ये बताएंगे कि ये बी पिस्टल से ही चली है। जो कि आइडेंटिफिकेशन मार्क्स है वो यही बताएंगे कि बी पिस्टल से चली है। और ए पिस्टल के जो स्पेसिफिक मार्क्स होंगे वो ए पिस्टल से ही चले होने का उस कार्ट्रिज केस हो सकता है या फिर बुलेट का इंफॉर्मेशन आपको देंगे। जैसे कि फिंगरप्रिंट, आपको पता है कोई भी दुनिया में कोई भी दो लोगों के फिंगरप्रिंट सेम नहीं हो सकते। इवन आइडेंटिकल ट्विन्स के भी फिंगरप्रिंट सेम नहीं होते। वैसे ही होता है टूल मार्क्स। तो जस्ट लाइक दैट नो टाइपराइटर्स गिव आइडेंटिकल टाइपस्क्रिप्ट। कोई भी दो टाइपराइटर आइडेंटिकल टाइपस्क्रिप्ट नहीं दे सकते। मतलब अगर ये है टाइपराइटर ए, ये है टाइपराइटर बी, और ये दोनों टाइपराइटर सेम फैक्ट्री से बने हैं, सेम फैक्ट्री से बन के आए हैं, सेम बैच में बन के आए हैं, बट ये दोनों ही टाइपराइटर कभी भी आइडेंटिकल टाइपस्क्रिप्ट नहीं देंगे। मीन्स ये दोनों एक जैसे एक जैसे मशीनरी जनरेटेड डॉक्यूमेंट्स को नहीं देंगे। ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि दोनों टाइपराइटर्स इवन सेम फैक्ट्री में बने हैं, सेम बैच में बने हैं, सेम डे पे बने हैं, बट उनमें इतना डिफरेंस, इतना माइन्यूट या ट्रेस अमाउंट ऑफ डिफरेंस कह सकते हैं होता है कि वो कभी भी आइडेंटिकल टाइपस्क्रिप्ट या आइडेंटिकल डॉक्यूमेंट जनरेट नहीं करेंगे, कभी नहीं करेंगे। इवन दे आर मैन्युफैक्चर इन द सेम फैक्ट्री, जो कि मैंने कहा अगर वो सेम फैक्ट्री में ही मैन्युफैक्चर हुए हैं और एक के बाद एक मैन्युफैक्चर हुए हैं और बिल्कुल न्यू है, उन्हें इस्तेमाल नहीं किया गया है अभी तक एक बार के अलावा, तो भी वो एक जैसे आइडेंटिकल टाइपस्क्रिप्ट, आइडेंटिकल जनरेटेड डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं देंगे। द मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ऑफ टाइपराइटर्स, जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होती है टाइपराइटर की, रिक्वायर्स 100 ऑफ पार्ट्स। दुनिया भर के पार्ट्स चाहिए, 100 ऑफ ऑपरेशंस बाय 100 ऑफ मैन। तो इतने सारे अलग अलग लोगों की मेहनत से टाइपराइटर्स बनते हैं, अलग अलग पार्ट्स उसमें असेंबल होते हैं। और पूरी दुनिया में जो टाइपराइटर्स बन रहे हैं वो सारे के सारे एक दूसरे से अलग है। एवरी मशीन हैज़ इंडिविजुअलिटी। सिर्फ मशीन की ही बात नहीं है, एवरी ऑब्जेक्ट, हमने जो बात करी थी प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअलिटी, तो जो हर एक ऑब्जेक्ट इस दुनिया में प्रेजेंट है, सारा कुछ जो प्रेजेंट है, नेचुरल हो सकता है, मैन मेड हो सकता है, उनमें एक इंडिविजुअलिटी होती है ना, एक इंडिविजुअलिटी होती है। इवन जो आइडेंटिकल ट्विन्स होते हैं उनमें भी कुछ इंडिविजुअलिटी होती है, उनमें भी कुछ क्या, उनमें बहुत कुछ इंडिविजुअलिटी होती है। बट फिर आइडेंटिकल ट्विन्स के एग्जांपल हम मोस्ट ऑफ द टाइम्स देते हैं, तो इसीलिए मैंने भी दे दिया। तो वेयर एंड टियर ड्यू टू एक्सटेंसिव कर लो इसको। तो वेयर एंड टेयर, जब आप ज़्यादा कोई भी मशीन को आप ज़्यादा यूज़ करते हैं, फॉर एग्जांपल आपके पास स्कूटी है और अब स्कूटी आपने नई ली, आपको बहुत एक्साइटमेंट है स्कूटी चलाने का, आपने बहुत स्कूटी चलाई, तो जैसे ही 1 मंथ में आपने इतनी स्कूटी चला ली, एक्साइटमेंट, आउट ऑफ एक्साइटमेंट ही, कि उसके जो टायर्स हैं वो घिस गए। अब टायर पे भी कुछ डिज़ाइन बना होता है, देखा होगा आपने। डिज़ाइन तो कहना नहीं चाहिए, बीइंग अ टीचर या फिर मैं अपने स्टूडेंट्स को कुछ बता रही हूँ तो, बट एक पैटर्न होता है। डिज़ाइन तो क्या ही बोलोगे, पैटर्न होता है। क्या होता है, पैटर्न होता है। तो वो पैटर्न ज़्यादा यूज़ करने से वो घिसेगा। एक टाइम ऐसे आ जाएगा कि वो पूरा का पूरा घिस जाता है, तो आपको टायर भी चेंज कराना पड़ता है। बट कोई भी मशीनरी चीज़ या कोई भी मशीनरी ऑब्जेक्ट आप यूज़ करते हैं, तो यूज़ करने की वजह से उनमें वियर एंड टीयर्स आते हैं। आप अपनी स्लीपर का ही एग्जाम्पल ले सकते हैं कि हर एक पर्सन का जो स्लीपर और या फुटवेयर पहनने का पैटर्न होता है वो डिफरेंट होता है। वो पूरे फिटवेयर में
पूरे के पूरे फुटवेयर में। फॉर एग्जाम्पल कुछ होते हैं वो जो अपनी हील वाले एरिया पे ज़्यादा प्रेशर लगाते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने टो वाले एरिया पे ज़्यादा प्रेशर लगाते हैं। तो ये जो स्लीपर्स जो घिस जाती है ना पहनते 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 पहनते, तो उसको भी जब आप एग्जामिन करेंगे तो उसमें भी एक आइडेंटिकल पैटर्न आपको मिलेगा। हर एक पर्सन का जो वेयर एंड टेयर मार्क्स जो क्रिएट करने का फुटवेयर है स्लीपर्स का, वो अलग होता है। क्या होता है? वो अलग होता है, प्रेशर अलग अलग होता है, और ये एक आइडेंटिफाइंग फीचर्स में आएगा, ये एक इंडिविजुअलिटी होती है। तो वैसे ही होती है टाइपराइटर्स में, वैसे ही होती है अदर मशीनरीज में। तो जो वियर और टियर होता है वो एक्सटेंसिव यूज या फिर अब्यूज से इंक्रीज कर सकता है वेरिएशन टाइपराइटर्स में। जैसे कि मैंने बोला, फिर से एक बार ए और बी टाइपराइटर का एग्जाम्पल ले लेते हैं। ये टाइपराइटर ए है, ये टाइपराइटर बी है। सेम डे पे किसी बंदे ने इन दोनों को खरीदा। ये है एस। तो जो एस है उसने ए टाइपराइटर एंड बी टाइपराइटर सेम डे पे खरीदा, बट जो ए टाइपराइटर है उसको सबसे ज्यादा यूज किया, उसने 2 महीने में टाइपराइटर ए को 40 टाइम्स यूज किया, और टाइपराइटर जो बी है उसको कितने टाइम्स यूज किया? 4 टाइम यूज किया। तो इसे 4 टाइम यूज किया, इसे 40 टाइम्स यूज किया। तो जो टाइपराइटर ए है उसमें वियर एंड टियर मार्क्स आपको ज्यादा देखने को मिलेंगे एज कंपेयर टू द टाइपराइटर बी, और इसमें वियर और टियर्स देखने को ज्यादा मिलेंगे। तो डिफरेंशिएट ऐसे भी, अगर ये न्यू ही है तो भी आइडेंटिकल टाइपस्क्रिप्ट आपको वैसे भी देने से रहे नहीं देंगे, बट यहाँ पे बात हो रही है यूज की। जब आप ज्यादा यूज या मिस यूज करते हैं किसी भी मशीन को, तो उसमें जो वियर एंड टियर मार्क्स होते हैं वो वेरिएशन इंक्रीज कर देते हैं टाइपराइटर्स की, तो वेरिएशन ज्यादा हो जाएगी। बी के जो टाइपराइटर से जनरेटेड जो डॉक्यूमेंट है वो बिल्कुल फ्रेश नहीं लगेंगे, ए से जनरेटेड डॉक्यूमेंट थोड़े से ओल्ड मशीन से जनरेटेड डॉक्यूमेंट जैसे लगेंगे। तो वेरिएशन बढ़ जाता है, और जब वेरिएशन बढ़ेगा तो आप आइडेंटिफिकेशन करने में ईजी आपको होगा। Sometimes variation in typescript of the same typewriter at the same time and by the same typist do occur due to, कई बार क्या होता है कि आपके पास सिर्फ ए नाम का टाइपराइटर है, ठीक है, क्या है, आपके पास ए नाम का टाइपराइटर है, बट ए ने ही डॉक्यूमेंट एस जनरेट किया है और ए ने ही डॉक्यूमेंट आर जनरेट किया, ठीक है। ए नाम का एक टाइपराइटर है जिसने डॉक्यूमेंट एस जनरेट किया, जिसने डॉक्यूमेंट आर जनरेट किया, बट सेम टाइपराइटर से जनरेट होने के बाद भी अगर इनमें कुछ डिफरेंस है, डिफरेंस वैसे आना तो चाहिए नहीं क्योंकि सेम मशीन से जनरेटेड है, बट टाइपराइटर में क्या होता है, सेम मशीन से जनरेटेड डॉक्यूमेंट्स में भी कुछ डिफरेंस या कुछ वेरिएशन आ जाता है। और वो क्यों आता है? कुछ पॉइंट्स है, जैसे कि डिफरेंस इन प्रेशर विथ विच द कीज आर प्रेस्ड। तो जो बंदा लिख रहा है वो कितना प्रेशर लगा रहा है उन वर्ड्स को लिखने के लिए। अगर वो एस डॉक्यूमेंट को बनाने के समय वो बहुत जोश में था तो उसने बहुत प्रेशर लगा के टाइपराइटर के बटन्स प्रेस किए, तो उसमें डिफरेंस आ जाएगा। और आर डॉक्यूमेंट बनाते समय वो बहुत सुस्त था, बोर हो रहा था, या उसे डॉक्यूमेंट बनाने का मन नहीं था, तो वो डिफरेंस आ जाएगा टाइपराइटर के प्रेशर की वजह से। टाइपराइटर की कीज में हम जितना प्रेशर लगाते हैं उन प्रेशर की वजह से डिफरेंस आ जाता है टाइपस्क्रिप्ट में। डिफेक्टिव रिबन, जो रिबन होती है अगर वो डिफेक्टेड है तो वो डिफेक्ट मार्क्स आएंगे। डिफेक्टिव प्लेट अगर डिफेक्टिव हो गई है तो डिफेक्टिव मार्क्स आपको देखने को मिलेंगे। डिफरेंस इन टाइपिंग रिदम ड्यू टू डिफरेंट मूड्स। अब जो टाइपिस्ट है उसका मूड हो गया है खराब, जब वो डॉक्यूमेंट एस बना रहा था उसका मूड था बहुत अच्छा, तो उसने बहुत खुशी जोश में वो डॉक्यूमेंट बनाया। जब आर डॉक्यूमेंट बनाने की बारी आई उसका मूड हो गया ऑफ, तो उसका रिदम भी चेंज हो जाएगा और मूड के डिफरेंस की वजह से उन दोनों ही डॉक्यूमेंट्स में डिफरेंस आ जाएंगे, इवन उसने सेम टाइपराइटर से उन दोनों डॉक्यूमेंट्स को क्रिएट किया है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिसमें अगर आप सेम टाइपराइटर से भी सेम 2 डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करते हैं तो उनमें वेरिएशन आने के चांसेस रहते हैं। नेक्स्ट है आइडेंटिफाइंग फीचर्स ऑफ टाइपस्क्रिप्ट। आप आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हैं? ऐसे कौन कौन से फीचर्स हैं जिनकी हेल्प से आप टाइपस्क्रिप्ट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं? तो टोटल 3, 4, 5, 6 and 7 तरीके हैं आपके पास। ओहो, गलत ही कर दिया मैंने, ये 2 होगा, फिर बाकी सारा कुछ सही है, ये 2 होगा।